Hello friends, welcome back to my channel. I'm your friend Gitika Pandey and you are watching me on my channel Gitika Pandey's Vlogs. This is my second vlog, so I'm very excited as usual. Please subscribe my channel, share my vlogs if you like. तो आज हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं, ठीक है, टाइम वेस्ट करे बगैर। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, टाइटल में देखा होगा, आज का टाइटल है खांसी। सर्दी का मौसम आते ही सबसे ज्यादा परेशान करने वाली चीज है खांसी। और हमारे प्यारे प्यारे कीडोज जो बच्चे होते हैं वो तो बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाते हैं इस खांसी से। तो किसी भी तरीके की खांसी हो, राम बाण नुस्खा है खांसी के लिए। क्या नुस्खा है? सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट से बनने वाला नुस्खा है, तुरंत असर देगा। और सबसे बड़ी बात इस नुस्खे की ये है कि आपका बच्चा खुशी खुशी खुद आपसे कहेगा कि मम्मा मुझे वो खांसी वाली दवाई दे दो। है ना मजेदार? तो क्या है ऐसा इस नुस्खे में? सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट्स हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें लेना है ये आलमंड यानी कि बादाम, और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है हमारा हनी। सिर्फ बादाम और शहद, इन 2 साधनों के माध्यम से हम बनाएंगे ये असरदार नुस्खा। तो हमें करना क्या है? सबसे पहले हमने बादाम ले लिया है और एक बाउल ले लिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक छन्नी ले लेंगे। चंदा मामा को देखते हैं ना, वही वाली छन्नी है लेकिन अभी चंदा को नहीं देखना है। यहाँ पे रख देंगे इसको कटोरी के ऊपर। और बादाम जो है छीलना नहीं है, भिगोना नहीं है, छिलके के साथ ही लेना है, धोना भी नहीं है। अच्छे से आप किसी कपड़े से, हाथ से इसको पोंछ लीजिए ताकि कोई धूल मिट्टी लगी हो तो साफ हो जाए। अब आपने क्या करना है, आटा छानने की छन्नी ले सकते हैं, और वो नहीं हो अगर, क्योंकि आजकल छना छनाया आटा आता है पैकेट में, तो आप चाय छानने की छन्नी ले सकते हैं। लेकिन लोहे या प्लास्टिक की, मतलब प्लास्टिक की नहीं होनी चाहिए, लोहे या स्टील की होनी चाहिए, ठीक है। तो मैंने ये ली है क्योंकि मेरे पास ये अवेलेबल थी, तो मैंने ये ले ली। अब आपने क्या करना है, इस बादाम को लेना है और इसमें ग्रेट करना स्टार्ट करना है। अब हम इसको ले लेते हैं तो ये हमारे पास कुछ ऐसा मटेरियल आ जाएगा। ये देखिए कितना सॉफ्ट फ्लफी, आप इसे छुएंगे ना तो ऐसा लगेगा आप रुई के फाहे को छू रहे हैं। हमें इसमें मिक्स करना है शहद। कितना मिक्स करना है कि बस ये एक पेस्ट बन जाए, दैट्स इट। अननेसेसरी ज्यादा नहीं हमें इसमें मिक्स करना है, ठीक है। अब देखिए स्पून ले लीजिए एंड विद द हेल्प ऑफ अ स्पून यू विल मिक्स इट। बहुत ही जल्दी बन जाने वाली। आपने देखा बादाम मुश्किल से 5 सेकंड नहीं लगी एक बादाम को ग्रेट करने में, और शहद तो रेडी रहता ही है। बस दोनों को मिक्स करना है। विद इन 5 to 10 सेकेंड्स ये रेमेडी बन के बच्चे के मुंह में चली जाएगी। बस ये हमारी रेमेडी बिल्कुल रेडी है। अब आप देखिए ये इस तरीके की बन गई है, देख सकते हैं आप, है ना। देखने में आपको जितनी सिंपल लग रही है, खाने में उतनी ही ज्यादा असरदार है। आपको क्या करना है, अपने बच्चे को इसे खिला देना है। कैसे खिलाना है? रात को सोने से पहले और सुबह उठने के बाद, क्योंकि इसे खिलाने के आधा 1 घंटे बाद तक बच्चे को कुछ भी नहीं खाने देना है। जैसा कि आमतौर पे हम कोई भी रेमेडी करते हैं या दवा भी देते हैं तो थोड़ी देर पेट को खाली रखते हैं, कुछ नहीं देते हैं। तो सोने से पहले दे दीजिए, बच्चा खा के सो जाएगा, और सुबह उठने के बाद दे दीजिए। तो वैसे भी बच्चे आधे 1 घंटे तक कुछ नहीं खाते हैं। ये खाने के तुरंत बाद से अपना असर दिखाना शुरू कर देती है। अगर बच्चे को बहुत हल्की फुल्की खांसी है, 1-2 दिन से ही हो रही है, तो खाते ही 10 मिनट्स में खांसी बंद हो जाएगी। ये कहीं से पढ़ा पढ़ाया नुस्खा नहीं है। मैं जो भी रेमेडीज आपके साथ यहाँ शेयर करूंगी वो सब मेरी आजमाई हुई हैं, जो मैं अपने ऊपर, अपने फैमिली मेंबर्स, नियर एंड डियर्स के ऊपर अप्लाई करती हूँ। वही रेमेडीज मैं आपके साथ, वही नॉलेज शेयर करूंगी। तो ये मैं अपनी बेटी को दे रही हूँ जब से वो 6 महीने की थी। 6 महीने से आज वो 5 साल की होने वाली है। जब जब उसे कभी भी खांसी हुई है मैं ये रेमेडी करती हूँ। ये उसकी फेवरेट रेमेडी है। तुरंत इसको लेते ही खाते ही खांसी बंद हो जाती है, और उसकी इतनी फेवरेट है, जब भी खांसी होती है वो खुद ही कहती है कि मम्मा वो बादाम और शहद वाली रेमेडी मुझे करनी है। बहुत शौक से खाती है। तो कोई ऐसी दवा जिसे बच्चे खुद मांग मांग कर खाएं और बहुत असरदार भी हो, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। तो आप इस रेमेडी को शेयर कीजिए। और हाँ, कितनी मात्रा देनी है, जितना छोटा बच्चा होगा उतना ही कम बादाम आपको रखना है, क्योंकि बादाम बहुत गर्म होता है। इसे 3 बार भी दे सकते हैं, डिपेंड की खांसी कब से हो रही है उसको। तो आप इसको, 6 महीने का बच्चा है तो ये जो मैंने बादाम लिया था ना, आप इतना समझ लीजिए, ये इतना बचा है जो मैंने ग्रेट किया था, छोटू सा टुकड़ा बचा है। इतना बादाम ग्रेट करके आप उसे शहद में मिक्स करके दे दीजिए रात को सोने से पहले। और अगर 1 साल का बच्चा है तो एक छोटा बादाम पूरा दे दीजिए। 2 साल का बच्चा है तो 2 बादाम दे सकते हैं, छोटे छोटे से। तो मतलब बच्चे की उम्र के हिसाब से बादाम की मात्रा को कम या ज्यादा करेंगे, ठीक है। तो ये थी आज की रेमेडी। अब मैं आपको इसको खिला के भी दिखा देती हूँ मेरी बेटी को अभी खांसी नहीं है, वो ठीक है, बट उसकी फेवरेट है। वरू खाना है? आ जाओ आ जाओ, नीचे नीचे, इधर आओ, इधर आओ, हेलो करो कैमरे में, ठीक है। शी इज माई डॉटर वरन्या।
लो खा लो, अब आपको अच्छा लगता है ना। एक बार मम्मा खिलाएगी, एक बार आप खाओ। कैसी लग रही है यहाँ बताओ, कैसा लग रहा है खा के, जल्दी बताओ। अच्छा। हाथ से बताओ, आप कैसे बताते हो। ठीक है, लो खा लो, चलो ठीक है। तो आप अपने बच्चों को, अपने रिलेटिव्स के बच्चों को जरूर दीजिएगा और मुझसे रिजल्ट शेयर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, मतलब अपने फैमिली मेंबर्स के साथ वीडियो शेयर कीजिएगा, क्योंकि बहुत इफेक्टिव रेमेडी है, बहुत फायदा होने वाला उन्हें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, वो भी ऐसे ही बच्चों के लिए एक रामबाण नुस्खे वाली रेमेडी होने वाली है। सो प्लीज लाइक माई वीडियो, सब्सक्राइब माई वीडियो एंड ऑफ कोर्स शेयर माई वीडियो विद योर रिलेटिव्स, फ्रेंड्स। बाय बाय, टेक केयर।